बोईंग विमान रे फाट बोईंग 737 मैक्स विमान को नहीं पुणी बढ़िला सुरक्षा चिंता 471 बोईंग 737 मैक्स विमान पाई जांच निर्देश अमेरिकार फेडरल एविएशन एडमिनिस्ट्रेशन अर्थात FAA 471 बोईंग 737 मैक्स विमान जांच पाई निर्देश देछि। जांच हेबो विमानर फ्यूजलेजर एक गुरुत्वपूर्ण अंश बियर स्ट्रैप। यही अंश विमानर एक्सिट डोर निकटरे थिबा स्ट्रक्चर को सपोर्ट देଥାଏ। एथिरे फाट देखादेले विमानर गठनात्मक मजबूती प्रभावित हेबार आशंका रही। FAA रो निर्देश अनुसार 737-8, 737-9 एवं 737-8200 मॉडल जांच कर तेबे एही जांच प्रक्रिया आसंता 10 सेप्टेम्बर आरंभ हेबो। तेबे सबुठारु बड़ कथा हैला ए पर्यंत बोईंग मैक्स विमान रे एभली फाटो चिन्हट होई नाही, किंतु पुराना 737 विमान रे समान अंश रे फाटो चिन्हट हेबा परे मैक्स विमान रे मध्य प्रतिषेधमूलक जांच करा जाउछि। बोईंग कहिछि एही समस्या को नहीं कंपनी 2019 रु एयरलाइन और FAA को अवगत करि आसुछि। नुआ जांच को मध्य कंपनी समर्थन करुछि। समस्या गुरुतर हेबा पूर्वरु एहाकु चिन्हट करिबा पई सहयोग करुथिबा कहिछि बोईंग। बोईंग 737 मैक्स रो सुरक्षा को नहीं पूर्वरु मध्य अनेक प्रश्न उठिछि। 2018 और 2019 रे 737 मैक्स 8 रो दुईटी भयंकर दुर्घटना परे सारा विश्व रे एही मॉडल विमान उड़ान सामयिक भाव बंद कर दिथिला। परे सुरक्षा परिवर्तन परे विमान गुड़िक पुणी उड़ान आरंभ करथिला। 2024 रे अलास्का एयरलाइंस रो एक 737 मैक्स 9 विमान उड़ान समय रे डोर ब्लॉक खसिबा परे FAA जरूरी जांच निर्देश देथिला। एबे 471 मैक्स विमान रे फाट जांच पई निर्देश दिया जायछि। वर्तमान सुधा फाट मिली नथिले मध्य सुरक्षा व्यवस्था को जांच करिबा सह विपद को एडाइबा पई FAA पक्षरु एही प्रतिशोधमूलक पदक्षेप ग्रहण करा जायछि। तेबे जांच परे कौन तथ्य सामना आसुछि ता उपरे समस्तंकर नजर। रिपोर्ट नंदी लाइव।